हेलो किड्स, आज हम सीखेंगे अमेजिंग एयर व्हीकल्स। रेडी? Let's go! लेट्स गो। ये देखो बच्चों, ये है एयरप्लेन। एयरप्लेन को हिंदी में हवाई जहाज कहते हैं। ये आसमान में फास्ट उड़ता है और लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल के लिए काम आता है। ये देखो बच्चों, ये है हेलीकॉप्टर। हिंदी में इसे हेलीकॉप्टर कहते हैं। ये सीधा ऊपर नीचे उड़ सकता है और रेस्क्यू में यूज होता है। ये देखो बच्चों, ये है जेट प्लेन। हिंदी में इसे जेट विमान कहते हैं। जेट इंजन से ये बहुत तेज स्पीड में उड़ता है। ये देखो बच्चों, ये है हॉट एयर बैलून। हिंदी में इसे गर्म हवा का गुब्बारा कहते हैं। गर्म हवा से ये धीरे धीरे ऊपर जाता है। ये देखो बच्चों, ये है ग्लाइडर। हिंदी में इसे ग्लाइडर कहते हैं। ग्लाइडर बिना इंजन के हवा की मदद से उड़ता है। ये देखो बच्चों, ये है फाइटर जेट। हिंदी में इसे लड़ाकू विमान कहते हैं। ये देश की सुरक्षा के लिए यूज होता है। ये देखो बच्चों, ये है कार्गो प्लेन। हिंदी में इसे मालवाहक विमान कहते हैं। इसमें हेवी सामान और पार्सल्स ले जाया जाता है। ये देखो बच्चों, ये है पैसेंजर प्लेन। हिंदी में इसे यात्री विमान कहते हैं। लोगों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है। ये देखो बच्चों, ये है सी प्लेन। हिंदी में इसे जल विमान कहते हैं। ये पानी और जमीन दोनों से टेक ऑफ करता है। ये देखो बच्चों, ये है प्राइवेट जेट। हिंदी में इसे निजी जेट कहते हैं। वीआईपी लोग इसमें लग्जरी ट्रैवल करते हैं। ये देखो बच्चों, ये है एयरशिप। हिंदी में इसे हवाई पोत कहते हैं। गैस से भरा ये बड़ा एयरक्राफ्ट होता है। ये देखो बच्चों, ये है ब्लिम्प। हिंदी में इसे ब्लिम्प कहते हैं। ये एडवर्टाइजिंग और शो में ज्यादा यूज होता है। ये देखो बच्चों, ये है ड्रोन। हिंदी में इसे ड्रोन ही कहते हैं। ये रिमोट कंट्रोल से उड़ता हुआ छोटा एयरक्राफ्ट है। ये देखो बच्चों, ये है स्पेस शटल। इसे अंतरिक्ष यान कहते हैं। ये एस्ट्रोनॉट्स के स्पेस तक ले जाता है। ये देखो बच्चों, ये है पैराग्लाइडर। हिंदी में इसे पैराग्लाइडर कहते हैं। ये हिल्स में एडवेंचर के लिए यूज होता है। ये देखो बच्चों, ये हैंग ग्लाइडर। हिंदी में इसे हैंग ग्लाइडर कहते हैं। इंसान इसके साथ लटक कर उड़ता है। ये देखो बच्चों, ये है मिलिट्री हेलीकॉप्टर। हिंदी में इसे सैन्य हेलीकॉप्टर कहते हैं। मिलिट्री हेलीकॉप्टर आर्मी मिशन के लिए काम आता है। ये देखो बच्चों, ये है रेस्क्यू हेलीकॉप्टर। रेस्क्यू हेलीकॉप्टर इमरजेंसी में लोगों को बचाता है। ये देखो बच्चों, ये है सुपरसोनिक जेट। सुपरसोनिक जेट साउंड से भी ज्यादा तेज उड़ने वाला जेट होता है। ये देखो बच्चों, ये है ट्रेनिंग एयरक्राफ्ट। हिंदी में इसे प्रशिक्षण विमान कहते हैं। ट्रेनिंग एयरक्राफ्ट पायलट को ट्रेनिंग देने के लिए होता है। वाओ किड्स, आज हमने सीखे 20 अमेजिंग एयर व्हीकल्स नेम। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।